जी अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। जैसा कि आपको पता है कि प्योर कश्मीरी राह के बच्चे हैं ये, माशाल्लाह से भी हेल्दी हैं, एक्टिव हैं। ये चेक करेंगे, देखिए ये देखिए, ठीक है, ये देखिए। माशाल्लाह से साइज़ चेक करें जी। अभी ये बिल्कुल छोटे हैं और इनका साइज़ दो देखिए ज़रा जी।